Assalamu alaikum students, today is our lecture 30, and in our last lecture, lecture 29, we discussed statement of cash flow, IS 7, International Accounting Standard 7, give us guidelines about the statement of cash flow. It was a very important lecture, last lecture, and as I said, the statement of cash flow is a very important document, is a very important statement for many users of financial statements. Of course, shareholders, existing shareholders give particular attention to this statement, because this statement gives lot of additional information which you cannot find in financial statement. And lenders, suppliers, bankers, government, competitors, customers, they are very keen in this statement. They take very much interest in this statement of cash flow. When the name is statement of cash flow, so in this statement only cash is presented, cash in, cash out. Okay, so this is very important, and I requested you in my last lecture, I always request you in my at the end of every lecture, that please revise, please revise, please discuss, please go for self studies. So so far today is our 30th lecture, and I've got very good impression so far from you. Okay, alhamdulillah, you guys are good and you guys are very committed, and you do done your homework, which is I found it. Whenever I asked you my questions, you all answered very well. You are marvelous. And other thing is, I am not sure about the style of other your other teachers, other professors. As you have noticed, my style is, at the start of every lecture, I go for a quick read for previous lecture. This is my style. This is my way. This is my approach. And why I do this? Because of only benefit you. This thing benefits you a lot. And this thing also gives me a feedback. What you, where are you stand? So if you if you do good reading at home, this means you will be answering very good in the class. So as I said, this is a platform for you, this is opportunity for you to express your opinion, and this is a grooming stage, this is your grooming stage. Tomorrow you will go for a job, you will have to face different situations, different positions and different scenarios. You will go for interviews. So if you will not participate here, tomorrow you will face the music. Therefore, I always urge you, I always advise you, force you, please, please participate in this, in the class. Discuss with your colleagues. So I'm sure aaj aapne revision ki hogi aur statement of cash flow ke baare mein thoda sa batayenge. Very quick, fast, kyunki humne isko aaj inshallah aur cheezein isme se dekhni hai. Who will tell me just objective of statement of cash flow? Statement of cash flow objective.
very briefly. We discussed in our last class. Yes, did we? Good. You all smiling. Good. Smile karna bhi ek baat hai ki aap good gesture dena, achhe body language use karna, achhe tarike se ye ek this is a sign of confidence. This is a sign of your liveliness. Yes, ki aap confident hai, aap jaage hai, and you are ready for participation. Okay, so kaun batayega? Okay, aaj thoda back benches ko touch karte hain zyada. Kya khayal hai? Back benches participate karte hain? Kyun nahi karte hain? Jab main se poochta hu mujhe answer bhi karte hain, lekin thoda sa aaj back benches hai. Ji my friend on the second row at the last. Yes, aap jo aaj Nike ki cap pehen ke aaye hain. Good, smart, look smart. Yes, okay, go on. Objective of IAS. Okay. Good. Good. Quite right. Do you think, question to you, ji jo bhi aap hi se, do you think there's a difference, how big difference is between statement of cash flow and other statements? For example, statement of financial position and income statement. Just what do you think? What is your opinion? In my difference, kya hai? Excellent stuff. Excellent. Good. Aapne straight away keh diya ki iska naam hi statement of cash flow hai. Isme sirf cash ka in out hai. Aur ye bahut bada difference hai. Aap IAS mein jaake dekhe, usme kai aisi cheeze non cash items aate hain. Good. SFP mein bahut si non cash items hai. But ye statement of cash flow, cash ka flow batati hai company ka inflow and outflow. Excellent. Good, good start. Objective of the statement of cash flow IAS 7 to ensure that all entities provide information about the historical changes. Yehi aapne bataya aur aapne isko classify bhi kiya ke objective IAS 7 ka ke wo is koi standard format iske liye wo recommend nahi karti lekin classify karti isko kisme operating activities mein, investing activities mein and financing activities mein. Good, in three ke andar isko classify karti hai. Very good. Usefulness. How do you think? What do you think? Agar aapne kuch read kiya hai, kuch discussion kiya hai, cash flow useful hai? Usefulness of cash flow statement. Who will tell me? No. Not. Aaj maine kaha na back benches ko thoda touch karte hain. Yes, my friend. Ye jo wall ke saath row ja rahi hai, isme second last. Wall ke saath second last. Ji aap. Please, my friend. Bataye. कैश फ्लो के क्या फायदे हैं? ये आप अच्छा आप यूजर्स बता रहे हैं, यूजर्स ऑफ कैश फ्लो वो ठीक है, यूजर्स हम चले वो भी ठीक है. आप जो बता रहे हैं यूजर्स कौन कौन है, फायदे बता दें. यूजफुलनेस वन और टू. क्वाइट राइट. ओके वन एक तो आपने सही बता दिया. ओके चलें. आप किस पैरल में जो इधर बैठे हैं जी, आप एक यूजफुलनेस एक पॉइंट उन्होंने बताया, आप कोई इसमें ऐड करें, जस्ट वन टू पॉइंट ऐड करें. वेरी गुड पॉइंट, वेरी गुड पॉइंट, वेरी गुड पॉइंट, सॉलिड पॉइंट. सेकंड आई सी चलें. आपने बताया जो आपने डिस्कस किया पॉइंट, आपने बताया कि हमें कई वर्किंग कैपिटल की इश्यूज का, वर्किंग कैपिटल का, वेरी गुड पॉइंट. आई एम इम्प्रेस कि आपने इसका मतलब है जो हमने उसका लेआउट फॉर्मेट्स बनाया, आपने उसको रीड किया हुआ है या ड्रॉ किया हुआ है. वेरी गुड. आपने जो आपने फर्स्ट पॉइंट आपने ये बताया कि लिक्विडिटी है, वायबिलिटी एंड फाइनेंशियल एडॉप्टेबिलिटी है, ये चीज मोर अपडेट इंफॉर्मेशन आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट से मिलती है कि कंपनी की एग्जैक्ट लिक्विडिटी पोजीशन क्या है, कंपनी कितनी वायबल है, कंपनी में कितनी फाइनेंशियल एडॉप्टेबिलिटी इंफॉर्मेशन, ये इंफॉर्मेशन आपको कैश फ्लो से मिलती है.
सेकंड जो आपने बड़ा अच्छा पॉइंट बताया कि योर क्लिक सेड दैट वर्किंग कैपिटल जो बहुत अहम रोल अदा करता है, वेरी वाइटल रोल प्ले करता है वर्किंग कैपिटल किसी भी बिजनेस के. हमने आपको बताया था कि प्रीवियस क्लासेस में कि कई सक्सेसफुल बिजनेस, मैनी सक्सेसफुल बिजनेस, बहुत सी स्टोरीज हैं, बहुत सी हिस्ट्रीज बन गई हैं कि बिजनेस बहुत सक्सेसफुल चल रहे हैं लेकिन वाइंड अप हो गए, बैंकक्रप्ट हो गए, जस्ट बिकॉज दे डिडंट हैव मच वर्किंग कैपिटल. उनके पास वर्किंग कैपिटल ही नहीं था ज्यादा. तो वर्किंग कैपिटल का होना बहुत जरूरी है. अगर आपका वर्किंग कैपिटल नहीं हो रहा, ठीक है, आपने जैसा पॉइंट आउट रेज किया कि कैश फ्लो स्टेटमेंट, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो जो है वो आपके वर्किंग कैपिटल की पोजीशन बता देता है. वर्किंग कैपिटल के आपका स्टॉक, डेटर्स, क्रेडिटर्स, स्टॉक इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, डेटर्स इंक्रीज हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं, और क्रेडिटर्स इंक्रीज हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं, स्टॉक, रिसीवेबल एंड पेएबल्स, यही था ना. अब इनकी पोजीशन बहुत अच्छी कैश इनफ्लो में मिलती है, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में मिलती है. वेरी गुड, आई एम रियली इम्प्रेस फ्रॉम योर पॉइंट. अब ये पोजीशन आपको बैलेंस शीट में नहीं मिलेगी, वहां पे स्टॉक की फिगर लिखी हुई है, ये लिखा ना, करंट एसेट में स्टॉक लिखा हुआ है 20 मिलियन, डेटर्स 5 मिलियन, क्रेडिटर्स 3 मिलियन, फिगर लिखी हुई है, लेकिन स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में लिखा हुआ है कि इस साल आपका स्टॉक कितना आउट हुआ है, इस साल डेटर्स ने आपको कितने पैसे दिए हैं, इस साल डेटर्स कितने इंक्रीज हुए हैं, डिक्रीज हुए हैं. आप ये अगर जानना चाहते हैं कि इस साल में जो भी काउंटिंग ईयर है हमें डेटर्स ने कितने पैसे दिए हैं, ये हमारे डेटर्स इंक्रीज हुए हैं या डिक्रीज हुए हैं, कितने से हुए, ये इन्फॉर्मेशन कहाँ आपको मिलेगी? ये आपको स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में मिलेगी, बैलेंस शीट में नहीं मिलेगी. बैलेंस शीट में आपका स्टॉक का फिगर, डेटर्स का फिगर टोटल लिखा हुआ है. फॉर एग्जाम्पल स्टॉक है, आपके बैलेंस शीट में लिखा है स्टॉक 20 मिलियन, लेकिन आप ये जानना चाहते हैं ये स्टॉक जो है इस साल का स्टॉक कितना है, ठीक है ना, इस साल स्टॉक कितना इंक्रीज या डिक्रीज हुआ है, कहां पे, वो स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बता रही है. बैलेंस शीट तो टोटल बता रही है, लास्ट ईयर से भी स्टॉक जितना है वो एग्रीगेट, डेटर्स लास्ट ईयर, ईयर बिफोर जितने टोटल डेटर्स आपके बैलेंस शीट में, क्रेडिटर्स टोटल आया हुआ है, लेकिन आप जानना चाह रहे हैं कि इस साल क्या पोजीशन थी. आप फॉर एग्जाम्पल बैलेंस शीट है, फिक्स एसेट्स ऑन बैलेंस शीट, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन है ना, वहां पे आपकी बैलेंस शीट में आपके एसेट्स हैं, फिक्स एसेट मशीनरी है फॉर एग्जाम्पल. अब वहां पे मशीनरी का टोटल लिखा हुआ है कि मशीनरी 30 मिलियन. आप ये जानना चाह रहे हैं कि इस साल हमने कितनी मशीनरी बाय की या सेल की, ये इन्फॉर्मेशन कहां पर है? स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन पे नहीं है, ये इनकम स्टेटमेंट में नहीं है, ये स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो के अंदर है, क्योंकि वहां पे कैश इन कैश आउट है. राइट, गुड, वेरी गुड. आपने किस किस ने ड्रॉ किया है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज, हमने लास्ट लेक्चर में फॉर्मेट ड्रॉ किए थे, यू रिमेम्बर? यस यस, गुड. चलें जरा ईमानदारी से ये बताएं कि ये जो फॉर्मेट हमने ड्रॉ किए थे ये किस किस ने खुद जाकर रीड किए हैं और थोड़े ड्रॉ भी किए हैं. जिन लोगों ने रीड किए हैं, जस्ट रीड किए हैं और ड्रॉ नहीं किए, बिकॉज ऑनेस्टली स्पीकिंग कोई इसमें आपको क्या फ़ायदा मिलेगा अगर आप हाथ खड़ा कर देंगे, बिल्कुल ईमानदारी से जिन्होंने सिर्फ रीड किए हैं वो हाथ खड़ा कर लें, गुड. और जिन्होंने रीड भी किए और ड्रॉ भी किए खुद, वो हाथ खड़ा कर लें, गुड गुड. चलें, जिन्होंने सिर्फ रीड किए हैं शायद वो ये समझते हो कि रीड से हमें होगा, ठीक है, रीडिंग बिफोर ड्राइंग, रीडिंग भी इम्पॉर्टेंट है कि आप रीड करके उसको अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं, उसके बाद ड्रॉ करते हैं, लेकिन आप एक्सपेरिमेंट करके देख लें. अभी मैं आपसे कहूँ जी ड्रॉ करें बोर्ड पे आके फाइनेंसिंग एक्टिविटीज, आपने रीड किया वो आप लिखेंगे, यू विल स्टक समवेयर, यू विल हैव टू थिंक लॉट, आप हो जाएंगे, लेकिन आप जब खुद अपने हाथ से ड्रॉ करेंगे, कोई एनालिसिस देखेंगे, ड्रॉ करने से आपको एक दो पॉइंट वैसे ही जहन में आ जाएंगे. सो प्लीज, बहुत अच्छा लगा कई स्टूडेंट्स ने हाथ खड़ा किया कि उन्होंने रीड भी किया और ड्रॉ भी किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट्स आने चाहिए, IAS का फॉर्मेट, SFP का फॉर्मेट, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो का फॉर्मेट्स, लाइक दिस.
As I said in my last lecture, nobody will ask you to prepare the financial statements, but you will be asked to give comments, to give interpretation on the financial statements, because you are MBA. Aap MBA hain, Master of Business Administration. Ye administration ka kaam hai comments karna, analysis karna. Banana accountants, charter accountants bana rahe hain. Aap us pe comments kar rahe hain, unki interpretations kar rahe hain. Right? So guys, this is important. We discussed this ke IAS mein income statements mein judgments hoti hain. Theek? Judgment. Aur uski example thi inventory valuation, depreciation, allowance for receivables. I want someone explain here. Depreciation, ये judgment में कैसे आता है? ये judgment है ना, depreciation कैसे? How? I explained in my last lecture. How? One minute. No, no. Yes, आप. ये जो मेरे सामने row है, third row में, third last. Yes, आप. Please. Judgment हमने बताया कि IAS में ये three items हैं, और भी होंगे, जिसमें judgment use होती है, जो subjectivity होती है. इसमें डेप्रिसिएशन को आप कैसे एक्सप्लेन करते हैं? क्वाइट राइट, गुड, बहुत अच्छा आपने बताया. डेप्रिसिएशन जो है वो डिफरेंट मेथड्स हैं. वेरी गुड, आपने कहा स्ट्रेट लाइन मेथड है, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है, दूसरे मेथड्स हैं कंपनीज. ओके, एक तो मेथड और सेकंड लाइफ ऑफ द एसेट. गुड, लाइफ ऑफ द एसेट्स. लाइफ ऑफ द एसेट्स को आप 5 ईयर से 15 ईयर्स भी ले सकते हैं, कोई इतनी क्लियर गाइडलाइंस नहीं है. तो ये एक जजमेंट है. गुड, वेरी गुड. ओके स्टूडेंट्स, डेप्रिसिएशन जजमेंट है. अलाउंस फॉर रिसीवेबल, प्रोविजन फॉर डेटर्स, जो हम जिसको हम कहते हैं, ये जजमेंट है. आप कहते हैं लास्ट ईयर हमारे कस्टमर इतने थे, इतने कस्टमर्स ने हमें लेट पे किया और इतने बिल्कुल पे नहीं किया. ट्रेंड्स देखते हैं, लास्ट फ्यू ईयर्स ट्रेंड, पास्ट ट्रेंड्स को हम देखते हैं. जब पास ट्रेंड्स को हम देखते हैं, देन वी गिव जजमेंट. जजमेंट है ये. सो उसमें आपकी जजमेंट आ जाती है जो आईएस में. लेकिन कैश स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में, कैश इन कैश आउट, नो जजमेंट. जो एग्जैक्ट कैश आया कंपनी में, जो एग्जैक्ट कैश आउट हुआ है, कैश इन कैश आउट, वो चीज़ है. सो इसलिए ये रिपोर्ट इम्पॉर्टेंट है. ये रिपोर्ट, इसकी क्रेडिबिलिटी ज़्यादा है. गुड, और कैश और कैश इक्विवेलेंट की एग्जांपल्स हमने देखी थी. हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट्स, हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट, आई एक्सप्लेन माय लास्ट लेक्चर क्या होती हैं, जो गुड, जो शॉर्ट टर्म में फॉरन लिक्विड हो जाए, इमीडिएट कैश मिल जाए आपको. गुड, एंड लास्टली ओके, सो दिस इज ऑल फ्रॉम हेयर. हमने थोड़ा सा लिमिटेशन भी डिस्कस की थी, दैट्स इट. ओके, अब आए दूसरे पॉइंट पे. डेप्रिसिएशन, एडजस्टमेंट्स टू प्रॉफिट बिफोर टैक्स. ठीक है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स के एडजस्टमेंट्स हम देखते हैं. ये सब चीजें वो हैं जो आपको फॉर्मेट में मैंने बता दी है लास्ट लेक्चर में. नेट ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, राइट, उसकी चीजें हम डिस्कस कर रहे हैं कि वो चीजें आप किस तरह उसको एडजस्ट करते हैं. ये वो चीजें. डेप्रिसिएशन इज नॉट अ कैश फ्लो. आप देखें, हम कई स्टूडेंट्स इंटरव्यूज में पूछते हैं, भाई डेप्रिसिएशन कैश आइटम है नॉन कैश? सोचते हैं, कहते हैं कैश. हम कहते हैं हाउ, नॉर्मली वो एक्सप्लेन नहीं कर सकते. चले, हम कहते हैं नॉन कैश, ये बताओ कैसे, एक्सप्लेन नहीं कर सकते. कंपनीज जब डेप्रिसिएशन लेती हैं, जब प्रोविजंस लेती हैं, ठीक है, डेप्रिसिएशन किस तरह लेते हैं, आपकी बिल्डिंग है, आपकी मशीनरी है, आप उस पर डेप्रिसिएशन लेते हैं ना. और डेप्रिसिएशन क्यों लेते हैं आप? मशीनरी की डेप्रिसिएशन आप इसलिए ले रहे हैं कि आप समझ रहे हैं कि मशीनरी आपकी 10 ईयर्स यूज होगी, एंड आफ्टर 10 ईयर्स यू नीड मनी फॉर न्यू मशीन. अगर आप अभी उसको डेप्रिसिएट करके उसकी वैल्यू साइड पर नहीं रखेंगे, 10 ईयर्स के बाद आपको जो मशीनरी लेनी पड़ेगी, उस टाइम पर आपको एकदम हैवी अमाउंट की जरूरत होगी, आप कहाँ से लाएंगे?
या आप उसको डेप्रिशिएट करके रख रहे हैं, पैसे साइड पे रख रहे हैं ताकि जब मशीन रिप्लेस करनी हो हमारे पास पैसे हों, अगर कोई प्लस माइनस उस टाइम पे थोड़े से करने पड़े, एड ऑन करके न्यू मशीन ले ली। ऐसे ही है जब हम डेप्रिसिएशन लिखते हैं अपने अकाउंट्स में, आईएस में चार्ज करते हैं ना, आईएस में ग्रॉस प्रॉफिट के बाद एक्सपेंसेस लिखे जाते हैं, उन एक्सपेंसेस में डिफरेंट एक्सपेंसेस हैं, वेजेस हैं, सैलरीज हैं, पेट्रोल है, इंश्योरेंस है, मार्केटिंग है, एडवर्टाइजमेंट है, डेप्रिसिएशन भी है, ठीक है। अब ये वो बाकी एक्सपेंसेस आप देखें वो जेन्युइनली हुए हैं, वो हमने पे कर दिए, राइट, लेकिन ये डेप्रिसिएशन जो है हम चार्ज तो कर रहे हैं लेकिन कैश आउटफ्लो नहीं है, कंपनी से बाहर डेप्रिसिएशन के पैसे नहीं जा रहे, वो एक रिजर्व अकाउंट है वहां पे जा रहे हैं, कंपनी के अंदर ही पड़े हुए, हमने किसी को देने तो नहीं डेप्रिसिएशन के पैसे, ये ले नहीं, डेप्रिसिएशन हम चार्ज कर रहे हैं वो कंपनी के अंदर ही रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर रहते हैं, वो रिजर्व बाद में यूज होते हैं। जब रिजर्व अकाउंट आप देखते हैं, हाँ भी इसमें रिजर्व में क्या पड़ा हुआ है, इसमें एकोमोडेटेड डेप्रिसिएशन है, प्रोविजंस, प्रोविजन क्या रखते हैं आप, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स, प्रोविजन फॉर डेटर्स, प्रोविजन रखते हैं, प्रोविजन है कि कल को डेटर्स अगर पैसे ना दें तो हम ये यूज कर लें, ठीक है, वो प्रोविजन होते हैं, तो प्रोविजन भी वहां पे रखी जाती है। तो दिस इज नॉन कैश आइटम, कैश आउटफ्लो नहीं है, कैश इनफ्लो भी नहीं है, डेप्रिसिएशन इज नॉट अ कैश फ्लो, ये आउटफ्लो भी नहीं, इनफ्लो भी नहीं, पैसे कंपनी का अपना पैसा पास पड़ा हुआ है। कैपिटल एक्सपेंडिचर विल बी रिकॉर्डेड अंडर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, कैपिटल एक्सपेंडिचर इन्वेस्टिंग एट द टाइम ऑफ द कैश आउटफ्लो, डेप्रिसिएशन हैज टू बी एडिड बैक टू रिपोर्टेड प्रॉफिट इन ड्राइविंग कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। अब देखें जो हम नेट प्रॉफिट ले रहे हैं, अगर आपके जहन में फॉर्मेट हो, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज हमने स्टार्ट किया नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और उस नेट प्रॉफिट में डेप्रिसिएशन आउट हुई हुई है, ऐसी है ना, वो फिगर आपने कहां से ली, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स की फिगर कहां से ली आपने, आपने आईएस से ली है, वो नेट प्रॉफिट की फिगर कैसे आई है, डेप्रिसिएशन की फिगर आउट होके आई हुई है, तो वो प्रॉफिट ठीक नहीं है, उस प्रॉफिट में डेप्रिसिएशन एड बैक करें, क्यों, वो कैश हमारा पड़ा हुआ है, डेप्रिसिएशन हैज टू बी एडेड बैक टू रिपोर्टेड प्रॉफिट इन डिराइविंग फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, ओके, सो डेप्रिसिएशन इज नॉट अ कैश फ्लो, ना ये इनफ्लो है ना आउटफ्लो है, ये आपके नेट प्रॉफिट में द्वारा एड बैक होता है। सिमिलरली प्रॉफिट और लॉस ऑन डिस्पोजल ऑन नॉन करंट एसेट्स, आपके फिक्स एसेट्स हैं, आपके फिक्स एसेट्स, उनको आप कैसे देखते हैं, अपने फिक्स एसेट्स को कैसे देखते हैं, आपने उनको सेल किया उसमें आपको लॉस भी हुआ हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है। व्हेन अ नॉन करंट एसेट इज डिस्पोज्ड ऑफ द कैश इनफ्लो फ्रॉम सेल इज रिकॉर्डेड अंडर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, अ लॉस ऑन डिस्पोजल इज एडेड टू द प्रॉफिट इन ड्राइविंग कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। सिमिलरली अ प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल इज डिडक्टेड फ्रॉम प्रॉफिट, आपको प्रॉफिट और लॉस हुआ है ऑन डिस्पोजल ऑफ नॉन करंट एसेट, पहली तो बात है ये आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज है नहीं है, कंपनीज की मेन ऑपरेटिंग एक्टिविटीज तो नहीं है ये, तो आपने कोई अपना फिक्स एसेट सेल किया है और उससे आपको प्रॉफिट एंड लॉस हुआ है, तो इसको हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में करेंगे, अंडर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, अ लॉस ऑन डिस्पोजल उसको हम प्रॉफिट में ऐड कर देंगे, और जो प्रॉफिट हुआ है उसको हम प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल उसको हम डिडक्ट कर देंगे, किससे, प्रॉफिट से, क्यों, ये वो प्रॉफिट नहीं है जो आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटी से होया हुआ, ये सेल ऑन फिक्स एसेट से, राइट, और ये आपका करंट आपके फिक्स एसेट जो है उनको सेल करने से हुआ है, डिस्पोजल करने से हुआ है, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज आपकी आपकी नॉर्मल ऑपरेटिंग एक्टिविटीज नहीं है। चेंजेस इन रिसीवेबल्स, आपने देखा ना वर्किंग कैपिटल में हमने अभी डिस्कस किया, चेंजेस इन रिसीवेबल्स, चेंजेस इन डेटर्स,
आपके डेटर्स हैं, एन इंक्रीज इन रिसीवेबल्स इज अ डिडक्शन फ्रॉम प्रॉफिट इन ड्राइविंग कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज. ठीक, आपके जो डेटर्स हैं वो बढ़ रहे हैं, ठीक है ना, वो लेस होंगे प्रॉफिट में से. क्यों? वो भी आपको कैश मिला नहीं है. डेटर्स जब इंक्रीज होते हैं वो लेस होते हैं, आपका आपका कैश कम हो रहा है ना, लेस हो रहे हैं. सिमिलरली डिक्रीज इन रिसीवेबल्स इज एन एडिशन टू द प्रॉफिट. जब डेटर्स डिक्रीज हो रहे हैं, आपके डेटर्स कम हो रहे हैं, इसका क्या मतलब है? इसका मीनिंग है कि डेटर्स आपको पैसे दे रहे हैं, कैश आ रहा है. डिक्रीज इन डेटर कैश इनफ्लो, इंक्रीज इन डेटर कैश आउटफ्लो. आप सेल करते जा रहे हैं, आप सेल कर रहे हैं ना, लेकिन सेल आप क्रेडिट पे कर रहे हैं, तो आपका कैश आउटफ्लो है. आपकी जो स्टॉक जा रहा है उस पर आपका पैसा लगा हुआ है, आप चीजें दे रहे हैं लेकिन पैसे नहीं ले रहे, तो कैश आउटफ्लो है. अगर आपके कस्टमर, आपके डेटर्स जो आपको पैसे दे रहे हैं, वो कैश इनफ्लो है. सो चेंजेस इन रिसीवेबल, ठीक है. बीइंग एन एमबीए स्टूडेंट, देखें ये सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है ड्यूरिंग द इंटरव्यू. डेटर्स इंक्रीज कर रहे हैं, दिस इज योर कैश इनफ्लो एंड आउटफ्लो. डेटर्स इंक्रीज कर रहे हैं, सो डेटर्स अगर इंक्रीज कर रहे हैं, दिस इज आवर कैश आउटफ्लो. डेटर्स डिक्रीज हो रहे हैं, पहले आपके 100 डेटर्स थे, अब आपके 50 रह गए, इसका मतलब जो 50 थे उन्होंने पे किया है, जो पे किया तो कैश इनफ्लो हुआ है. सो दिस इज इंपॉर्टेंट कि चेंजेस इन एंड रिसीवेबल्स आपको थोड़ा सा इसका आइडिया हो. चेंजेस इन इन्वेंट्री, स्टॉक. अब आप जनरली मुझे एक बात बताएं, स्टॉक आपका बढ़ रहा है, स्टॉक आपका बढ़ रहा है, स्टॉक कैसे बढ़ता है? हाउ स्टॉक इंक्रीज? बाय टू वेज. आइदर आप बाय से स्टॉक बाय कर रहे हैं, प्रोडक्शन ही कर रहे, लेट्स सी, आप बाय से स्टॉक बाय कर रहे हैं. फर्नीचर है, आप फर्नीचर बाय करते हैं, अपने वेयर हाउस में रखते हैं और फिर आगे सेल करते हैं, राइट. अब आपके स्टॉक बढ़ रहा है, यानी वेयर हाउस में स्टॉक ज्यादा आ रहा है, बढ़ रहा है. आपका स्टॉक कैश आउटफ्लो है, कैश इनफ्लो है? आउटफ्लो है, गुड, कैश आउटफ्लो है. क्यों? फर्नीचर आ रहा है, वेयर हाउस में चीजें पड़ी हुई हैं, या स्टोर रूम है जो भी, उसमें आप भर रहे हैं, आप पैसे देके फर्नीचर ले रहे हैं, फ्री तो नहीं ले रहे, तो आपका कैश आउट. ओके, लेट्स सी, प्रोडक्शन हो रही है, आप वुड लेके आते हैं, फर्नीचर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट आपकी फैक्ट्री बन रहा है और स्टॉक वेयर हाउस में जा रहा है, फिर भी कैश आउटफ्लो है. क्यों? आप पैसा लगा रहे हैं, स्टॉक के ऊपर पैसा है, स्टॉक बढ़ रहा है, मीन स्टॉक बढ़ रहा है, अगर आपका कैश आउटफ्लो है. लेकिन सिमिलरली अगर स्टॉक कम हो रहा है, वेयर हाउस से स्टॉक ज्यादा जा रहा है, तो कैश इनफ्लो हो रहा है. ठीक है, कैश इनफ्लो हो रहा है. ये इसमें आप बीच में वो चीज़ अभी छोड़ दें कि क्रेडिट पे हो रहा है, सेल पे हो रहा है, परचेजेस क्रेडिट पे हो रही है, सेल पे हो रही है, उसको आप साइड पे रखें. आप देखेंगे स्टॉक की क्या पोजीशन है, एक्चुअली इसकी क्या पोजीशन है. एन इंक्रीज इन स्टॉक इज अ डिडक्शन फ्रॉम प्रॉफिट. स्टॉक बढ़ रहा है, कैश आउटफ्लो हो रहा है, प्रॉफिट से कम करेंगे. एन इंक्रीज इन स्टॉक इज अ डिडक्शन फ्रॉम प्रॉफिट इन ड्राइविंग कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज. सिमिलरली अ डिक्रीज इन इन्वेंट्री, सिमिलरली अ डिक्रीज इन स्टॉक इज एन एडिशन टू द प्रॉफिट. स्टॉक कम हो रहा है, इसका मतलब है सेल हो रही है आपकी, पैसे आ रहे हैं, कैश आ रहा है. सिमिलरली ये समटाइम थोड़ा सा स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन अगर आप इसको कंसेप्चुअल वाइज देखें, आप बैठे हैं, आराम से सोचें, आप ये तो आप बहुत अच्छी तरीके से आप इसमें डिस्कस कर सकते हैं. आप देखेंगे ये रिसीवेबल एंड डेटर्स हैं, डेटर्स हमें पैसे दे रहे हैं, तो कैश इनफ्लो हो गया, प्रॉफिट में ऐड कर देंगे. डिक्रीज इन रिसीवेबल इज एन एडिशन टू द प्रॉफिट, कम हो रहे हैं डेटर्स, कौन डेटर्स पैसे दे रहे हैं, डेटर्स बढ़ते जा रहे हैं, इंक्रीज हो रहा है, तो प्रॉफिट से लेस करेंगे, डिडक्ट करेंगे फ्रॉम प्रॉफिट. सो सिमिलरली स्टॉक है,
स्टॉक जो है वो बढ़ता जा रहा है, स्टॉक बढ़ता जा रहा है तो आपका कैश आउटफ्लो हो गया ना, तो प्रॉफिट में से लेस करेंगे। स्टॉक कम हो रहा है, डिक्रीज इन स्टॉक, तो आपके प्रॉफिट में ऐड करेंगे थोड़ा सा। ये जो मैं हमारे एक्सपीरियंस में जो थोड़ा सा नॉन कॉमर्स नॉन अकाउंटिंग बैकग्राउंड के स्टूडेंट उनको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, लेकिन एज आई सेड कि आप इसको बिल्कुल कंसेप्चुअल वाइज देखेंगे, आपको कंसेप्ट है ना, जैसे मैं स्टॉक का कंसेप्ट दे रहा हूँ कि स्टॉक कम हो रहा है, स्टॉक कम होने का क्या मतलब है, आपका स्टॉक बिक रहा है, सेल हो रही है, तो सेल किस तरह होगी, आपको कैश इनफ्लो आया, स्टॉक बढ़ते ही जा रहा है, सेल नहीं हो रही, तो स्टॉक जो बढ़ रहा है उसकी कॉस्ट है ना, कैश आउटफ्लो है। चेंजेस इन पेबल्स, इंक्रीज इन पेबल्स, पेबल्स क्या होता है, क्रेडिटर्स, आप उसमें इंक्रीज हो रहा है, ये प्रॉफिट में ऐड हो जाएगा। कैसे, क्रेडिटर्स है ना, आपका कैश आउटफ्लो तो नहीं हो रहा, आप इस पॉइंट इस कॉन्सेप्ट से देखें, इस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि कैश की क्या पोजीशन है, क्योंकि हम स्टेटमेंट कैश फ्लो के लिए सब कुछ कर रहे हैं। क्रेडिटर्स, चेंजेस इन पेबल्स, पेबल्स कौन होते हैं, आपकी लाइबिलिटीज, आपके क्रेडिटर्स, उनको आप पे नहीं कर रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, तो कैश इनफ्लो है आउटफ्लो है। चेंजेस इन पेबल इज एन एडिशन टू द प्रॉफिट, आप चीजें लेते जा रहे हैं लेकिन पे नहीं कर रहे, कैश इनफ्लो है, एडिशन टू द प्रॉफिट इन ड्राइविंग कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। सिमिलरली अ डिक्रीज इन पेबल्स इज अ डिडक्शन फ्रॉम प्रॉफिट। अ डिक्रीज इन पेबल, आप अपने क्रेडिट्स को पेमेंट कर रहे हैं, पे कर रहे हैं, तो आपका कैश कम होगा, प्रॉफिट से लेस होगा। सिमिलरली कैश को आप जेन में रखें, कैश क्या, कैश की क्या पोजीशन हो सकती है, तो डिक्रीज इन पेबल कि आप अपने क्रेडिट्स को पे कर रहे हैं, जब ये पे हो गए तो कैश क्या होगा, आउट हो गया, तो प्रॉफिट से डिडक्ट हो गया। अ डिक्रीज इन पेबल इज अ डिडक्शन फ्रॉम प्रॉफिट। इंक्रीज इन पेबल, आप पे तो नहीं कर रहे, तो एड इन प्रॉफिट। ओके गुड। इंटरेस्ट पेड एंड इनकम टैक्स पेड, इंटरेस्ट पेड एंड इनकम टैक्स, ये स्टूडेंट हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं सारी चीजें कि आपकी इंटरप्रिटेशन है इसी पे। मैंने आपको फॉर्मेट्स बता दिए, आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो के ऑब्जेक्टिव IS-7 थोड़ा सा डिस्कस कर लिया, उसके मेन हेडिंग्स हैं ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। ये हम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज की चीजें डिस्कस कर रहे हैं इस वक्त सब, ये जो आप देख रहे हैं, तो आपको जब इसका इन आउट का थोड़ा आइडिया हो जाएगा तो आप अच्छा डिस्कस, आप इंटरप्रिटेशन अच्छी कर सकेंगे, आप कमेंट्स कर सकेंगे, आप रिपोर्ट अच्छी, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अच्छी कर सकेंगे कि ये चीज इंक्रीज डिक्रीज का लिंक कहां से। सो फर्स्ट थिंग कि आपके जहन में 3 क्लासिफिकेशन है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। सेकेंड, आपके जहन में फॉर्मेट्स हैं, फॉर्मेट आपने ड्रॉ किए हुए, आपको पता है फॉर्मेट ये है। एंड देन थर्ड इज द मीनिंग ऑफ दिस इंक्रीज एंड डिक्रीज, जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं कि पेबल्स में क्या है, इन्वेंट्री में क्या है, रिसीवेबल्स में क्या है, डिस्पोजल हो जाए उसमें क्या है, डेप्रिसिएशन में क्या है। तो जब आप इसको डिस्कस कर रहे हैं तो आपका मतलब यू आर, आपका कंसेप्ट अगर क्लियर है सो यू आर एबल टू गिव योर ओपिनियन, गिव योर एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन आप कर सकते हैं, आप रिपोर्टिंग बहुत अच्छी कर सकते हैं, आप बता सकते हैं स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो एग्जैक्टली क्या क्या रिपोर्ट कर रहा है, राइट। सो इसी तरह कंपनी इंटरेस्ट पेड करती है और इनकम टैक्स पेड करती है। अब सिंपल है, जब इंटरेस्ट पेड होता है, अब आपका लेवल तो ये है, आपको पता है इंटरेस्ट पेड हो रहा है, कैश आउटफ्लो, टैक्सेस पे हो रहे हैं, कैश आउटफ्लो। द फाइनल एडजस्टमेंट टू फाइंड कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज आर, जो आपने देखा होगा फॉर्मेट में भी फाइनल एडजस्टमेंट है नीचे, डिडक्ट इंटरेस्ट पेड, डिडक्ट इंटरेस्ट एलिमेंट ऑफ फाइनेंस लीज पेमेंट्स, ठीक है, कोई भी इंटरेस्ट आप पे कर रहे हैं, कोई फाइनेंस लीज पे कुछ आप पेमेंट कर रहे हैं, डिडक्ट इनकम टैक्सेस पेड, कोई आपने इनकम टैक्स पे किया, तो ये सब चीजें डिडक्ट करनी है, डिडक्ट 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 मीन आउट आउट आउट, कैश आउट कैश आउट कैश आउट, ऑल 3 सिचुएशन में आप देखें कैश आउट, यस। सो दिस इज ऑल एंड
Now investing cash flow include investing, यहाँ तक हमारा था operating activities से, लेकिन जो आपने अभी हमने discuss किया, ये changes in from here depreciation to onward, depreciation, profit and loss on disposal of non-current assets, changes in receivables, changes in inventory, changes in payables, interest paid and income tax paid, ये सब adjustments ही आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के साथ लिंक करता था, किससे, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के साथ. नाउ कम ऑन, इन्वेस्टिंग कैश फ्लो इंक्लूड्स, इन्वेस्टिंग कैश फ्लो, इन्वेस्टिंग का क्या मतलब है, कंपनी ने कहाँ इन्वेस्ट किया है, उस इन्वेस्टमेंट से क्या रिटर्न आ रहा है. वर्डिंग आप देख लें, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज, कंपनी ने फाइनेंस कहाँ से किया है, फाइनेंसिंग कैसे होती है, शेयर इशू करते हैं या कंपनी डिबेंचर इशू करती है, उस पर आप डिविडेंड दे रहे होते हैं, जो कुछ फाइनेंस से रिलेटेड, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज से रिलेटेड थिंग्स हैं, वो आपको फाइनेंसिंग एक्टिविटीज के बॉक्स के अंदर शो करनी है. जो कुछ इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज से रेलिवेंट चीजें हैं, वो अंडर द हेडिंग ऑफ, अंडर द बॉक्स ऑफ इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज आपने शो करना है. सिमिलरली एनीथिंग रिलेट्स टू द ऑपरेटिंग एक्टिविटीज यू हैव टू मैंशन अंडर operating activities. Yes, investing cash flows include cash paid, investing क्या है, आपने कोई property ली है, cash paid for property, plant and equipment and other non-current assets, mean any other fixed assets, आपने कोई भी capital expenditure किया है, आपने कोई भी fixed asset buy किया है, ठीक है, उसके लिए जो आपने payment किया है वो आपकी investing activities है. इन्वेस्ट किया ना आपने, फिक्स एसेट बाय किया, बिल्डिंग के लिए मोटर व्हीकल्स लिए, मशीनरी लिए, कुछ भी किया है, कॉपी एंड पैटर्न राइट्स बाय किए हैं, किसी को गुडविल के पैसे दिए हैं, कुछ भी किया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा लगा दिया, ये आपकी कौन सी एक्टिविटीज है, इन्वेस्टिंग, क्योंकि आप इन्वेस्ट कर रहे हैं. राइट, कैश रिसीव्ड, ये आपने पेड किया, कैश रिसीव्ड ऑन सेल ऑफ प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट एंड अदर एसेट्स. अब जो फर्स्ट एक्टिविटी है, जो कैश पेड फॉर प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, अब ये देखें, यहां पे थोड़ी स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है, दिस इज पेड थ्री टिक, कैश पेड फॉर प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, ये आपका कैश आउटफ्लो है. क्यों, आपने कैश पेड किया, किसके लिए किया, फिक्स एसेट बाय किए, ओके, कैश आउटफ्लो. सिमिलरली कैश रिसीव्ड ऑन द सेल ऑफ प्रॉपर्टी, जो आपने प्रॉपर्टी ली थी, ठीक है, वो आपने सेल किया, कोई एसेट आपने आपने सोल्ड कर दिया, तो आपको क्या होगा, ये रिसीव्ड, कैश रिसीव, आपने कैश रिसीव किया, राइट, ये आपकी होगी कैश इनफ्लो, सॉरी दिस इज वन वर्ड, कैश इनफ्लो. कैश पेड फॉर इन्वेस्टमेंट इन और लोन्स टू अदर एंटिटीज, कैश पेड किया आपने जिन लोगों ने आपके इन्वेस्टमेंट्स इन और लोन्स टू अदर एंटिटीज, कैश पेड हुआ है, ठीक, कैश पेड फॉर इन्वेस्टमेंट इन, जिन्होंने आपकी कंपनी में इन्वेस्टमेंट की थी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज है ना, और लोन्स टू अदर एंटिटीज, और आपने किसी और एंटिटी से लोन्स वगैरह लिए थे, ये आपका कैश पेड हुआ है, आउटफ्लो. ये एक्सरसाइज आई वांट यू टू डू हियर, चेंजेस इंक्रीज इन पेबल्स, फॉर एग्जांपल पेबल्स इंक्रीज कर गए, तो ये आपका
पेबल्स कैश इनफ्लो है राइट, ये एक्सरसाइज आपको यहाँ पे भी करनी चाहिए। डिविडेंड रिसीव्ड, आपने रिसीव किया डिविडेंड, रिसीव्ड डिविडेंड आया ना आपको ऑन इन्वेस्टमेंट्स, जो आपने इन्वेस्टमेंट्स की थी उनके ऊपर आपको उनसे आपको डिविडेंड आया। सो दिस इज योर कैश इनफ्लो, ये आपका कैश इनफ्लो है। सो कैश पेड, कैश रिसीव्ड, कैश पेड, डिविडेंड रिसीव्ड। तो आप जो भी हमने प्रीवियस पढ़े हैं, डेप्रिसिएशन, पेबल्स, रिसीवेबल, स्टॉक, प्रॉफिट और लॉस ऑन डिस्पोजल ऑफ नॉन करंट, उसको इस कंटेक्स्ट में देखें। इनफ्लो कैश, इनफ्लो कैश आउटफ्लो, कैश इनफ्लो कैश आउटफ्लो, सो यू विल अंडरस्टैंड थिंग्स वेरी बेटर। ओके, सो इसको थोड़ा मैं आपको ड्रॉ करके या कुछ पॉइंट्स लिख के दिए ताकि आपको इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज का पता चले। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टिंग क्या होती है, प्रॉपर्टी प्लांट में इन्वेस्टिंग किया आपका कैश आउटफ्लो हुआ है, प्रॉपर्टी प्लांट को किसी को सेल किया आपने वो आपका कैश इनफ्लो हुआ है, आपके कैश आपने पे किया, कोई इन्वेस्टमेंट हुई थी आपकी कंपनी में या कोई लोन था उस पर आपको पेमेंट करनी पड़ी है वो आपका कैश आउटफ्लो है, डिविडेंड आपने रिसीव किया कहीं आपने इन्वेस्टमेंट की। देखें सबका इन्वेस्टिंग इन्वेस्टमेंट्स है, इन्वेस्टमेंट्स ये फोर के फोर जो है इन्वेस्टमेंट एलिमेंट्स है। सो दिस ऑल कम्स अंडर इन्वेस्टिंग। जो आप फॉर्मेट देखेंगे आपके जहन में जो फॉर्मेट आएगा उसमें डिविडेंड रिसीव्ड भी है, उसमें इंटरेस्ट रिसीव्ड भी, जैसे डिविडेंड रिसीव्ड है इसी तरह इंटरेस्ट रिसीव्ड है, ये आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में आता है। आपका प्रोसीड फ्रॉम गवर्नमेंट ग्रांट्स, प्रोसीड ऑफ सेल ऑफ प्रॉपर्टी, ये एक्जैक्टली उस फॉर्मेट को सहन में रखें, ये चीज आप देखें आपको चीजें क्लियर होती जाएंगी। ओके, फाइनेंसिंग कैश फ्लोज कंप्राइज रिसीप्ट ऑफ और रीपेमेंट्स of principal from or to external providers of financing including financing activities. Ab ye kaun si activities hain? Investing activities. Now you are in financing activities. Humne third uska dekha tha na, financing activities third, remember? Good. Usme kya tha, aapne receipts kiye from issuing shares or other equity instruments, aapne shares issue kiye, डिवेंचर इशू किए, प्रेफरेंस शेयर है, ऑर्डिनरी शेयर है, वट एवर आप जो चीज इशू करेंगे आपको कैश मिलेगा। रिसीप्ट्स फ्रॉम इशूइंग शेयर्स, आपका कैश इनफ्लो है राइट, कैश इनफ्लो। रीपेमेंट्स ऑफ अमाउंट बोरोड, डियर स्टूडेंट्स थोड़ा सा मैं साथ साथ आपको बताता जाऊं, रिसीप्ट्स, रिसीप्ट्स है ना आपकी, है कैश इनफ्लो। ये मैं आपकी आसानी के लिए लिख रहा हूं कि साथ साथ रिसीट्स, किस तरह रिसीट्स आपको हुई है, आपने शेयर इशू किए हैं या आपने डिबेंचर इशू किए हैं तो आपको पैसा आया है, तो ये आपका कैश इनफ्लो है। पेमेंट्स किए आपने, क्या पेमेंट्स किए, लोन लिया था आपने अपने कंपनी के लिए, जैसे यहां पर था कैश पेड फॉर इन्वेस्टमेंट्स और इन और लोन टू अदर एंटिटीज, ठीक है। मोमेंट, ओके फाइन, यहाँ पे आपने आपने बोरो किया हुआ था, क्या चीज, रीपेमेंट्स ऑफ अमाउंट बोरोड, आपने लोन लिया था उस पर आप पे कर रहे थे, दिस इज योर कैश आउटफ्लो, आउट कैश आउट, ठीक है। सो ये फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। द कैपिटल एलिमेंट ऑफ फाइनेंस लीज रेंटल पेमेंट्स, आपने आपने फाइनेंस लीज ली हुई थी उसमें आप पेमेंट कर रहे थे, फाइनेंस लीज ली थी और आप पेमेंट्स कर रहे थे, ये आपका कैश
آؤٹ فلو. جب آپ کے سامنے سنگ چیز ہو اور آپ ڈیفرینشیٹ کر سکیں دس از کیش ان فلو اور آؤٹ فلو, دس مین یو ہیو انڈرسٹوڈ دا تھنگس. Receipts from issuing debentures, loans, notes and bonds and from other long-term and short-term borrowings other than overdraft which are normally included in cash and cash equivalent. یہ میں نے اس کے ساتھ ہی آپ کو بتا دیا تھا, کوئی آپ نے ڈیبینچر ایشو کیا ہے, کوئی لون ایشو کیا ہے یا کوئی بانڈ ایشو کیا ہے, اس میں سے جو آپ کو یہ رسیٹس ہوں گی, آپ کے رسیٹس, کمپنی ڈیبینچر ایشو کرتی ہیں نا, لون نوٹ ایشو کرتی ہے, بانڈ ایشو کرتی ہیں, تو آپ کا یہ سب کیش ان فلو, کیش ان فلو, رائٹ. تو آپ فائنینسنگ ایکٹیویٹیز کے جو فارمیٹ دیکھیں, لائن پڑھیں, آپ دیکھیں یہ کیش آؤٹ ہے کیش ان ہے, جیسے میں نے وہاں پہ فارمیٹ میں آپ کے سامنے کراس لگایا تھا, تو کراس کا مطلب ہے کہ یہ لیٹس سی جو فارمیٹ پہ کراس تھا دس کراس, اس کا مطلب ہے ان فلو, اور جب بریکٹ تھی آؤٹ فلو, اور جہاں پہ بریکٹ پلس بوتھ, اس کا مطلب ہے پاسبلٹی آف ان فلو بھی ہے اور آؤٹ فلو بوتھ. جو فارمیٹ میں, یہ فارمیٹ فارمیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو ہم نے فارمیٹ لاسٹ کلاس میں ڈرا کیا تھا, رائٹ. سو جب اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو آپ ریڈ کرتے ہیں, سو آپ کا لیول یہ ہونا چاہیے کہ آپریٹنگ ایکٹیویٹیز, انویسٹنگ ایکٹیویٹیز اینڈ فائنینسنگ ایکٹیویٹیز میں جو ایلیمنٹ دیے ہوئے ہیں وہ ایگزیکٹلی کیا بتا رہے ہیں, ان کا انکریز اینڈ ڈیکریز کی کیا میننگ ہے, اس انکریز اینڈ ڈیکریز کے پیچھے کیا افیکٹ ہو رہا ہے, کس وجہ سے ہو رہا ہے, کس وجہ سے ہو گیا, ریزنس کیا ہیں, رائٹ. اگر آپ ریزنس پہ چلے جائیں دین یو کین کمنٹس لاٹ آف تھنگس, یو کین انالیسز ویری ویری ویل. تو یہ لیول آپ کا ہونا چاہیے کہ آپ اس کے ریزنس پہ جائیں, اور ریزنس آپ کو فائنینشیل اینڈ نان فائنینشیل ریزن دونوں بتا سکتے ہیں کہ اسٹاک انکریز کیوں کر رہا ہے, ڈیٹرز ڈیکریز کیوں نہیں ہو رہے, ڈیٹرز انکریز کیوں ہو رہے ہیں. جو آپ انالیسس کرتے ہیں, کمنٹس کرتے ہیں, فائنینشیل جو آپ انٹرپریٹیشن کرتے ہیں, اس میں فائنینشیل اینڈ نان فائنینشیل فیکٹرز دونوں آپ بتا سکتے ہیں. سو پہلی چیز یہ کہ آپ کو آئی ایس اسٹیٹمنٹ اور کیش فلو کے فارمیٹس کا پتہ ہو, آئی ایس سیون کے آبجیکٹس کا پتا ہو, کلاسیفیکیشن کا پتا ہو. فارمیٹ جب آپ کو پتا ہوگا, آپ کو کلاسیفیکیشن کا پتا ہے کہ آپریٹنگ ایکٹیویٹیز ہیں, انویسٹنگ ایکٹیویٹیز ہیں, فائنینسنگ ایکٹیویٹیز ہیں, ان ایکٹیویٹیز میں کیا کچھ آتا ہے, فگرس کہاں سے آ رہی ہیں, فگرس رپورٹنگ پوائنٹ آف ویو سے آپ یہ دیکھیں, فگرس آئی سے آ رہی ہیں, بیلنس شیٹ سے آ رہی ہیں, وہ فگرس آئی ہیں. اب آپ دیکھتے ہیں ان فگرس کو, ان فگرس کا انکریز کرنا یا ڈیکریز کرنا کیا میننگ دیتا ہے, کیا انفارمیشن دیتا ہے. جب آپ یہ اس لیول پہنچیں دین یو کین گو آن فردر کہ ان کا انکریز یا ڈیکریز کا نان فائنینشیل ایشو سے یا فائنینشیل کیا لنکس ہیں. تو پھر آپ کا ایک لیول ہے, آپ کہتے ہیں یس وی کین انٹرپریٹ لاٹ آف تھنگس. ایڈوانٹیجز آف دی اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو, کیا فائدے ہیں. اب یہ سارا چیز ہم نے دیکھی ہے کہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو, آئی تھنک آپ, میں نے آپ کو کئی ایگزامپلس دیے ہیں, کئی ایگزامپلس آپ دیکھیں. اف یو وانٹ ٹو نو دا, فار ایگزامپل آپ فکس ایسٹس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ کمپنی نے کتنے بائی کیے, کتنے سیل کیے لاسٹ ایئر, یہ انفارمیشن بیلنس شیٹ میں نہیں ہے, ادھر جسٹ ایک اماؤنٹ لکھی ہوئی ہے فکس ایسٹس. آپ جاننا چاہتے ہیں اسٹاک کتنا بائی اور لیس ہوا ہے, یہ انفارمیشن بیلنس شیٹ میں نہیں ہے, وہاں پہ جسٹ ایک اماؤنٹ ہے اسٹاک ٹوٹل. سملرلی ڈیٹرز اینڈ کریڈیٹرز, ٹوٹل اماؤنٹ لکھا ہوا ہے, وہاں پہ یہ نہیں لکھا ہوا اسٹاک آپ کا اس سال کتنا اسٹاک سیل آؤٹ انکریز ہوا ہے ڈیکریز ہوا ہے, ڈیٹرز دس ایئر کتنے انکریز اینڈ ڈیکریز ہوئے. بیلنس شیٹ آپ کو یہ چیز نہیں بتاتی, اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن میں یہ چیز نہیں ہے, وہاں پہ اماؤنٹ ہے. آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس سال ہمارے کتنے شیئرز, نئے شیئرز لوگوں نے بائی کیے ہیں یا کتنے شیئرز لوگوں نے سیل کر دیے ہیں, کتنے شیئر ہولڈرز ہمیں چھوڑ گئے, کتنے شیئر ہولڈرز نے ہمیں جوائن کیا ہے. آپ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں یہ کہاں پہ انفارمیشن ہے, بیلنس شیٹ میں تو نہیں ہے, بیلنس شیٹ میں ٹوٹل شیئرز کی فگر لکھی ہوئی ہے.
कॉमन शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर्स, वट एवर वहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन ये स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो आपको बता सकती है इस साल कितने शेयर्स, न्यू शेयर्स इश्यू हैं या सेल हैं। सिमिलरली आप जानना चाहते हैं कि इस साल कंपनी ने कितने लोन लिए, कितनी बोरिंग की है दिस ईयर, ये आपको बैलेंस शीट नहीं बताएगी, बैलेंस शीट में टोटल अमाउंट लिखी हुई लोन की, ये इन्फॉर्मेशन आपको स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में पता चलेगी। सो दीज आर दी एडिशनल इन्फॉर्मेशन विच यू कैन नॉट फाइंड फ्रॉम दी आईएएस, यू कैन नॉट फाइंड इन दी स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन बैलेंस शीट, यू कैन ओनली फाइंड दिस इन्फॉर्मेशन इन दी स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो। सो देर आर एडवांटेजेस, देर आर वेरी वैल्यूएबल, वेरी वाइटल एडवांटेजेस ऑफ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज। इट मे असिस्ट यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इन मेकिंग जजमेंट्स ऑन द अमाउंट, टाइमिंग एंड डिग्री ऑफ सर्टेनिटी ऑफ फ्यूचर कैश फ्लोज। इट गिव्स एन इंडिकेशन ऑफ द रिलेशनशिप बिटवीन प्रॉफिटेबिलिटी एंड कैश जनरेटिंग एबिलिटी। वेरी गुड पॉइंट, इंडिकेशन ऑफ द रिलेशनशिप बिटवीन प्रॉफिटेबिलिटी एंड कैश जनरेटिंग एबिलिटी एंड दस ऑफ द क्वालिटी ऑफ द प्रॉफिट अर्न, क्वालिटी ऑफ द प्रॉफिट अर्न, कि प्रॉफिट कहां से अर्न हुआ ज्यादा। सो यूजर्स को यह असिस्ट करती है जज करने के लिए कि ये अमाउंट्स हैं, इनकी टाइम एंड डिग्री डिग्री ऑफ सर्टेनिटी ऑफ फ्यूचर कैश फ्लोज क्या है। ये इंडिकेशन देती है रिलेशनशिप बिटवीन द प्रॉफिटेबिलिटी एंड द कैश जनरेटिंग एबिलिटी। एनालिस्ट एंड अदर यूजर्स ऑफ एफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ्टन फॉर्मली और इनफॉर्मली डेवलप मॉडल्स टू असेस द कंपेयर द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोज ऑफ द एंटिटी। हिस्टोरिकल कैश फ्लो इंफॉर्मेशन कुड बी यूजफुल टू चेक द एक्यूरेसी ऑफ पास्ट असेसमेंट। सो मोस्टली जो एनालिस्ट हैं, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की एनालिसिस करते हैं, वो फॉर्मली इनफॉर्मली क्या करते हैं, मॉडल डेवलप अ मॉडल, क्या करते हैं, डेवलप अ मॉडल टू असेस द कंपेयर द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोज, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोज, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोज, ये कहां से पता चलेगा ऑफ द एंटिटीज। तो ये हिस्टोरिकल कैश फ्लो इन्फॉर्मेशन कुड बी यूजफुल टू चेक द एक्यूरेसी ऑफ पास्ट असेसमेंट। ये हिस्टोरिकल कैश फ्लो इन्फॉर्मेशन है सारी हमारे पास जो आप ले रहे हैं कैश स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में, ये हमें बता सकती है कि पास्ट में हमारी कैश फ्लो ये थी, उनकी आज वैल्यू ये है, और आज की वैल्यू फ्यूचर में फिर ये होगी। जो आपने लास्ट ये कैश स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बनाई है, ईयर बिफोर स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बनाई है, वहां पे एट द एंड क्या है आपके पास लिखा हुआ, नेट कैश कितना है, नेट कैश कितना आपके पास, यही है ना। जब आप ऑपरेटिंग एक्टिविटीज को भी कर लेते हैं, फाइनेंसिंग को भी कर लेते हैं, और इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज को भी सब करते हैं, आपके पास आखिर में आता है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट एट द एंड ऑफ द पीरियड, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट एट द एंड ऑफ द पीरियड, ये बॉटम लाइन आपकी आती है स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो की, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो की बॉटम लाइन ये आती है। अगर आप लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर की देखें और देखें फ्यूचर में इनमें इनकी इनकी वैल्यू में फ्यूचर कैश फ्लो फ्यूचर वैल्यू में कितना डिफरेंस आया है, तो ये स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो का एक इम्पॉर्टेंट एडवांटेज है। अ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो इन कंजेशन विद द स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन प्रोवाइड्स इन्फॉर्मेशन ऑन लिक्विडिटी, वायबिलिटी एंड एडॉप्टेबिलिटी। ये हमने लास्ट उसमें भी देख लिया था जो मेन ऑब्जेक्टिव थे IS-7 के, ये आपकी कंपनी की वायबिलिटी बताते हैं, बताती है क्या कंपनी कितनी वायबल है, कितनी लिक्विडिटी पोजीशन, कितनी लिक्विड है एंड कितनी एडॉप्टेबिलिटी है, एडॉप्टेबिलिटी क्या है इसमें, फाइनेंशियल एडॉप्टेबिलिटी, राइट। कैश फ्लोज कैन नॉट बी मैनिपुलेटेड इजिली एंड आर नॉट अफेक्टेड बाय जजमेंट और बाय अकाउंटिंग पॉलिसीज। जैसे आईएएस में आप अदर जो स्टेटमेंट्स बना रहे हैं, इनकम स्टेटमेंट बना रहे हैं और स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बना रहे हैं, उसमें जजमेंट्स हैं, उसमें मैनिपुलेशन के चांसेस बन सकते हैं, लेकिन ये जो स्टेटमेंट आप बना रहे हैं कैश फ्लो में कैन नॉट बी मैनिपुलेटेड इजीली, मैनिपुलेशन हो सकती है लेकिन इसमें इतनी इजीली नहीं हो सकती जितनी आईएएस में और एसएफपी में, इसमें आर नॉट अफेक्टेड बाय जजमेंट्स और बाय अकाउंटिंग पॉलिसीज। इसमें कोई जजमेंट आला चक्कर नहीं है इतना ज़्यादा और अकाउंटिंग पॉलिसीज का इतना रोल नहीं है। ये स्टैंडर्ड आपको फॉर्मेट दिए हुए
IS-7 की गाइडलाइंस है और आपने सिर्फ और सिर्फ कैश इन और कैश आउटफ्लो को यहाँ पे मेंशन करना है। राइट, इंटरप्रेशन ऑफ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, दीज आर फ्यू पॉइंट्स विच आर इंपॉर्टेंट। द स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, द स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो शुड बी रिव्यूड आफ्टर प्रिपरेशन। इन पर्टिकुलर कैश फ्लोज इन द फॉलोइंग एरिया शुड बी रिव्यूड। इन पर्टिकुलर कैश फ्लो इन द फॉलोइंग एरिया शुड बी रिव्यूज। जब आप स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बना लें तो आप उसको जरूर रिव्यू करें और इन एरियाज को पर्टिकुलर रिव्यू करें। कौन से सिक्स एरियाज हैं? कैश जनरेटिंग फ्रॉम ट्रेडिंग ऑपरेशन लाइक ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, डिविडेंड एंड इंटरेस्ट पेमेंट्स, इनको ज़रा रिव्यू करें क्योंकि टाइमिंग के थोड़े डिफरेंस हो जाता है, तो देखना चाहिए कि ये इसमें क्या है। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो कंपनी ने किए हैं, कोई फिक्स एसेट बाय किए हैं इसको दोबारा रिव्यू करें, कोई इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स की हैं उसको देखें। मैनेजमेंट ऑफ फाइनेंसिंग के मैनेजमेंट फाइनेंसिंग में क्या कार्य कंपनी के, एंड नेट कैश फ्लोस, नेट कैश फ्लो, ये सिक्स एरियाज हैं जिनको एडवाइस किया जाता है कि स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो शुड बी रिव्यूड आफ्टर प्रिपरेशन। ठीक है, इनमें मिस्टेक्स, इनमें कुछ मैनिपुलेशन या कुछ पॉसिबिलिटी है एरर्स की, सो दीज एरिया शुड बी रिव्यूड आफ्टर प्रिपरेशन। इन पर्टिकुलरली कैश फ्लोज इन द फॉलोइंग एरिया शुड बी रिव्यूड। लिमिटेशन ऑफ द स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, हर चीज की लिमिटेशन है। राइट, हमने रेशियोज पढ़ी थी, रेशियोज एनालिसिस वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देते हैं रेशियो एनालिसिस, वेरी यूजफुल इन्फॉर्मेशन देती है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं देती हैं। हमें नहीं पता हमारा अर्निंग पर शेयर क्या है, स्टेटमेंट फाइनेंशियल पोजिशन ये तो नहीं बता रही। हमें नहीं पता हमारे गेयरिंग कैसी है, गेयरिंग रेशियो क्या है, कंपनी हाईली गेयर्ड है, लो गेयर्ड है, कैसे पता चलेगा, गेयरिंग रेशियो से पता चलेगा। हमें रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं पता क्या है हमारा जा रहा है, ये रेशियोज बताती हैं। लेकिन हमने साथ ही भी देखा कि रेशियोज की भी एक लेवल पे आके लिमिटेशंस हैं। सिमिलरली हमने देखा स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज के बहुत से फायदे हैं, बेनिफिट्स हैं, बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं, लेकिन लिमिटेशंस भी हैं, लिमिटेशंस भी हैं। और लिमिटेशंस क्या हैं? स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो आर बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन। आई थिंक ये पॉइंट हमने रेशियो एनालिसिस में भी बताया था कि वो भी हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन है, एंड देयरफॉर डू नॉट प्रोवाइड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन फॉर असेसिंग फ्यूचर कैश फ्लोज। ये हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन एक ऐसा ड्रॉबैक है कि इकॉनमी में बहुत रैपिड चेंजेस आती हैं, चीज़ें गो इन अप वेरी फ्रीक्वेंटली, सो दिस इज इम्पोर्टेंट कि जब हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन हमें जब मिल रही है उस पर आप फ्यूचर की प्रिडिक्शन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। देयर इज सम स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन ऑफ कैश फ्लोज, फॉर एग्जाम्पल ईजी अ बिजनेस में डिलेइंग पेइंग सप्लाइज अंटिल आफ्टर द ईयर एंड। ठीक है, मैनिपुलेशन रहती है, बिजनेस जो है वो अपने सप्लाइज को डिलेइंग टैक्टिक्स यूज करे आफ्टर द ईयर एंड, ना पे कर रहा हो, पहले पे कर रहा है और बाद में डिलेइंग टैक्टिक्स करे। बिजनेस में डिले पेइंग सप्लाइज अंटिल आफ्टर द ईयर एंड, देयर इज सम स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन, although less scope of manipulation as compared to statement of financial position, less scope of manipulation as compared to income statement, but still there is some scope of manipulation. Cash flow is necessary for the survival in the short term, but in order to survive in the long term a business must be profitable. ठीक है, कैश फ्लो शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए बिजनेस को प्रॉफिटेबल होना चाहिए। अ ह्यूज कैश बैलेंस इज नॉट अ साइन ऑफ गुड मैनेजमेंट इफ द कैश कुड बी इन्वेस्टेड एल्सवेयर टू जनरेट प्रॉफिट। अ ह्यूज कैश फ्लो इज नॉट अ साइन ऑफ गुड मैनेजमेंट इफ द कैश कुड बी इन्वेस्टेड एल्सवेयर टू जनरेट प्रॉफिट। दिस इज द बॉटम लाइन एंड थीम ऑफ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो के। अगर आपकी स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में कैश फ्लो कैश बहुत ज़्यादा बताया गया है, एक्स्ट्रा कैश पड़ा हुआ, ये भी कोई अच्छा साइन नहीं है, इज़ नॉट अ साइन ऑफ गुड मैनेजमेंट। इसका मतलब है आपके पास एक्स्ट्रा सरप्लस कैश पड़ा हुआ है एंड यू कुड नॉट इन्वेस्ट इन गुड प्रोजेक्ट्स, इन एंड पॉजिटिव एनपीवी प्रोजेक्ट्स। एक तरफ तो कैश फ्लो का बिल्कुल डाउन होना वो भी
गुड साइन नहीं है, कंपनी लिक्विडिटी वाइबिलिटी फाइनेंशियल अडोप्टेबिलिटी इन चीज़ों से डाउन हो जाती है। लेकिन सेकंड सिनेरियो अदर साइड ऑफ द पिक्चर इज के सरप्लस कैश का होना भी इज़ नॉट अ गुड साइन। इसका मतलब है कि आपकी मैनेजमेंट, आपकी जो टीम है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन के आइडल मनी छोड़े कैश पड़ा हुआ, कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं किए। सो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल फ्रॉम माई साइड स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो। प्रीवियस लेक्चर, दिस लेक्चर प्लस योर ओन रिसर्च ऑन स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, कोई आप बुक ले लें फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की, आप उसमें देखेंगे आपको काफ़ी इंफॉर्मेशन के बारे में मिलेंगे। सो फार जो नॉलेज आपको दिया गया है स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन को, सो फार आप इसको प्लीज़ इनकॉपरेट करें इसके अंदर अपना अपने सेल्फ स्टडी, थोड़ी सी रिसर्च। आपको मेरी तरफ से ये स्ट्रॉन्ग एडवाइस है कि स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो IS-7 के ऑब्जेक्टिव्स आपके सामने, उसकी क्लासिफिकेशन, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, फाइनेंसिंग आपके सामने, फॉर्मेट लेआउट जो हमने बताया आपको वो चीज़ आपके सामने। अब उस लेआउट के अंदर जो आइटम्स हैं जो हमने अभी डिस्कस किए वन बाई वन, आप उसको ज़रूर ऐसे डिस्कस करें और पॉइंट आपके जहन में क्या हो, वन लाइन ली थिंक अबाउट दिस, दिस इज कैश इनफ्लो कैश आउटफ्लो, इफ इज इनफ्लो वाई इनफ्लो, क्या फैक्टर्स हैं, अगर ये आउटफ्लो है क्यों है, क्या फैक्टर उसके पीछे थोड़े से, ये आप जब ये लेवल आपका आ जाए, दिस मीन यू कैन गिव वेरी गुड इंटरप्रिटेशन ऑन स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो। आप उसकी रिपोर्टिंग बहुत अच्छी कर सकते हैं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग आपकी बहुत अच्छी हो सकती है। एंड द अदर साइड इज कि आपको एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो जरूर थोड़े आइडिया होना चाहिए, क्या एडवांटेजेस हैं क्या डिसएडवांटेजेस हैं। जब आप डिस्कशन करेंगे लाइन बाय लाइन डिस्कशन करेंगे, यू विल फाइंड लॉट ऑफ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस योरसेल्फ, राइट डाउन, राइट। एंड लास्ट थिंग इज लिमिटेशंस ऑफ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, लिमिटेशंस क्या है। सो ये जो एरिया जो मैंने आपको बताएं, ये आपका लेवल है, राइट। आपसे पूछा जा सकता है फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में क्या आता है, आपके ये चीजें आती हैं, इनमें से कौन से कैश इनफ्लोज है, कौन से आउटफ्लोज है, अब ये कैश इनफ्लो है कैसे कैश इनफ्लो है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में डेप्रिसिएशन में क्या है, कैश इनफ्लो है कैश आउटफ्लो है। तो ये लेवल जब आपका है, सो यू कैन रिपोर्ट थिंग्स वेरी वेल, ओके। सो माई एडवाइस इज यू स्ट्रांगली प्लीज एंड प्लीज ये बोथ चैप्टर्स जो है, प्रीवियस चैप्टर लेक्चर एंड दिस लेक्चर, इसको आप समराइज करें, रीड करें, सेल्फ स्टडी करें अच्छा, और फिर इसके अपने नोट्स ऐड ऑन करें इसके अंदर, राइट। स्मॉल कुछ पॉइंट्स जरूर बनाएं और फॉर्मेट को और बेहतर बना के देखें किस तरह है, खुद ड्रॉ करें, आपको चीज़ें आनी चाहिए। और ये चीज़ डिस्कशन है, दिस इज अ ओपन टॉपिक फॉर योर डिस्कशन, आप उसमें डिस्कस करें, बताएं भी आप बताएं फाइनेंसिंग एक्टिविटीज क्या है, इन्वेस्टिंग मैं बताऊंगा, ऑपरेटिंग दूसरा कोई बंदा बताए, फिर उनको डिस्कस करेंगे इनके से कैश इनफ्लो आउटफ्लो क्या है, देन गो फॉर एडवांटेजेस IS-7 थोड़ा डिस्कस कर लें एंड गो फॉर लिमिटेशंस, ओके। सो इंशाल्लाह विल मीट इन आवर नेक्स्ट क्लास विद न्यू टॉपिक, एंड आई लव दिस टॉपिक रियली, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स विच प्रीवियस टॉपिक्स लेक्चर्स हमारे थे, आई लव दैट एरिया, ये रिपोर्टिंग के बेहतरीन एरिया हैं। और इनमें ज़रा सा आपका बीइंग एन MBA स्टूडेंट्स, आपसे ये एक्सपेक्ट किया था कि आप इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे करेंगे, ये दिस इज़ योर लेवल MBA लेवल। सो आपको सब बताया गया, अब आप इसको बहुत अच्छी तरह प्रिपेयर कर लें। और आई एम वेरी मच श्योर, जैसा आज आपने आंसर किया, आपने लास्ट लेक्चर में जो आंसर किया, आई एम रियली ग्लैड एंड इम्प्रेस्ड। सो स्टूडेंट, दिस इज़ ऑल फ्रॉम माई साइड, एंड इनशाला we'll meet in our next class and start new topic, okay. Thank you very much and Allah Hafiz.